ত্রিপুরা জনজাতি অংশের মানুষদের সার্বিক উন্নয়নের স্বার্থে গত 2 মার্চ শনিবার নয়াদিল্লিতে এক ত্রিপাক্ষিক চুক্তি স্বাক্ষরিত হয় কেন্দ্রীয় সরকার ত্রিপুরা সরকার ও ত্রিপুরামাথা দলের মধ্যে। যে চুক্তিকে ত্রিপুরার ইতিহাসে একটি ঐতিহাসিক চুক্তি বলে ইতিমধ্যেই ঘোষণা করেছেন কেন্দ্রীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহ। জমির অধিকার, রাজনৈতিক অধিকার, অর্থনৈতিক উন্নয়ন, ভাষার সমস্যা, রাজনৈতিক ইস্যু বাস্তবায়নের লক্ষ্যে কেন্দ্রীয় সরকার ও ত্রিপুরা সরকারের সাথে চুক্তি স্বাক্ষর হয়েছে। ইতিহাসে এই প্রথমবার কোনো আঞ্চলিক দলের সাথে চুক্তি করেছে ভারত সরকার। আর এই চুক্তিকে কেন্দ্র করেই রাজ্য রাজনীতিতে দেখা দিয়েছে নয় আমূর। কেন্দ্রীয় সরকার ত্রিপুরামাথার দাবি মেনে নেওয়ায় আসন্ন লোকসভা নির্বাচনে ত্রিপুরামাথা বিজেপির সাথে জোট করবে বলে গুজবের সৃষ্টি হয়েছে ত্রিপুরায়। অপরদিকে ত্রিপুরামাথা দলের প্রাক্তন সুপ্রিমো প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মনের সাথে বৈঠক করতে দেখা গেছে কংগ্রেস বিধায়ক সুদীপ রায় বর্মন এবং বীরজিৎ সিনহাকে। তবে কি আসলেই জোট করছে বিরোধীরা? উঠে আসছে নানা তত্ত্ব। সাংবাদিকদের মুখোমুখি মঙ্গলবার এডি জবাব দিলেন বুবাগরা। আসন্ন লোকসভা নির্বাচনকে সামনে রেখে আগরতলা শহরের গোর্খাবস্তি স্থিত মানিক্য এনক্লেভে ত্রিপুরামাথা দলের এক গুরুত্বপূর্ণ বৈঠকে এদিন উপস্থিত ছিলেন তিনি। সেখান থেকেই জানালেন, বন্ধুত্বের খাতিরে দেখা করেছেন অন্যান্য রাজনৈতিক দলের নেতাদের সাথে। সব দলই তার বন্ধু রয়েছে, এমনকি রাজ্যের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী তথা 2024 লোকসভা নির্বাচনে পশ্চিম ত্রিপুরা কেন্দ্রের প্রার্থী বিপ্লব কুমার দেবও তার অনেক দিনের পুরনো বন্ধু। রাজনীতির জন্য কারোর সাথেই ব্যক্তিগত সম্পর্ক নষ্ট করবেন না বুবাগরা। आपके ऑफिस में सुदीप राय बर्मन जी गए थे। आशीष राय बर्मन मेरा दोस्त है और बीरजीत बाबू के संग मैंने काम किया है। मैं कांग्रेस में था, बहुत दिन तक था। मेरी माँ थी, मेरे पिताजी थे, आज भी सुदीप राय बर्मन मेरा दोस्त है और मैं अपना रिलेशनशिप को कभी ख़राब नहीं करता हूँ। विप्लव जी मेरे दोस्त थे, हैं। मैं अपना पर्सनल रिलेशनशिप कभी भी किसी के साथ ख़राब नहीं करता हूँ। सर आप लोगों को लगता है कि मैं बोलूंगा कि ये था वो था? मैं नहीं, बात ये नहीं है सर। मैं आपको लगता है मैं आपके बारे नहीं बोल रहा हूँ, बहुत लोगों को लगता है। मैं पर्सनल रिलेशनशिप सबसे रखता हूँ। पर्सनल रिलेशनशिप मैं देश के गृहमंत्री जी अमित शाह जी के संग भी रखता हूँ। पर्सनल रिलेशनशिप मैं अपने कांग्रेस के पुराने दोस्त मित्रों से भी रखता हूँ। मैं आदित्य ठाकरे से भी रखता हूँ, मैं जयंत चौधरी से भी रखता हूँ। मेरा पर्सनल रिलेशनशिप है और मुझे लगता है कि ज़िंदगी में आपको राजनीति से भी बाहर एक अच्छा पर्सनल रिलेशनशिप सबके साथ रखना चाहिए। आप लोगों का जो ये जो मतलब मैं सीताराम येचुरी जी से भी बहुत अच्छे तरीके से मिला था, आपको शायद ये मालूम नहीं होगा। मैंने उनके संग लंच भी खाया है, डिनर भी खाया है, लेकिन हमने हमेशा अलग अलग चीज़ के बारे में बात किया है, पॉलिटिक्स के बारे में बात। अगर हम पॉलिटिक्स के बारे में बात करें, पॉलिटिक्स के बारे में बात ही नहीं करते। नहीं, अगर मैं पॉलिटिक्स के बारे में बात करता तो ये हिस्टोरिक अकॉर्ड साइन नहीं होता। लेकिन हाँ, कुछ दिन पहले सुदीप जी, आशीष जी, आपके साथ बातचीत क्या हुआ क्या हम लोगों को भी पता नहीं चला? नहीं, आप सुदीप से पूछ लीजिए। सुदीप राय बर्मन मेरा मित्र है। मेरा जब मैं भूख हड़ताल में भी जा रहा था, उन्होंने खुद कहा था कि अगर हड़ताल खत्म नहीं हुआ तो वो आकर मुझे जूस देगा। और सुदीप इज अ फ्रेंड। आशीष बाबू के संग मैंने काम किया है। बीरजीत बाबू आज भी हमारे परिवार के संग बहुत अच्छे दोस्त हैं। उसके बाद आप देखेंगे कि मिस्टर पीयूष विश्वास, आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ हिम। हिज सन पूजन, पीयूष विश्वास वापस कांग्रेस में गए, पूजन उसके साथ, ही इज़ अ गुड फ्रेंड ऑफ माइंड। तो मेरा एक रिलेशनशिप है, ये छोटा स्टेट है। मैं क्यों दुश्मनी किसी से लूँ? क्योंकि यहाँ में लगता है हर पिक्चर में विलेन होना दरकार नहीं है। বিরোধী রাজনৈতিক দল অথবা শাসক দল, কারোর সাথেই জোট করার প্রশ্নই মঙ্গলবার এড়িয়ে যান বুবাগরা। নিজের জনজাতি মানুষদের সাথে আলোচনা করে সঠিক সময়ে নিজের ফেসবুক প্রোফাইল থেকে লাইভ করে এই ব্যাপারে বিস্তারিত জানাবেন বলে এদিন জানিয়েছেন ত্রিপুরামাথা দলের প্রাক্তন সুপ্রিমো প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন। তবে এর মধ্যেও মেজাজ হারান তিনি। কেন্দ্রীয় সরকারের সাথে চুক্তি করে দিল্লিতে দলকে বেচে দিয়েছেন তিনি, এমন অভিযোগ উঠেছে তাঁর বিরুদ্ধে। এই অভিযোগ শুনেই মঙ্গলবার মেজাজ হারান বুবাগরা। বলেন, দিল্লি গিয়ে একটা उन लोगों के साथ मिल के लड़ेंगे। किसी के संग मैंने अलायंस किया आज तक? वो बात तो है। आपने क्या बोला था? सूत्रों ने क्या कहा था कि मैं अलायंस करूंगा? सूत्रों ने ये भी कहा, ये आपका सूत्रों को आप छोड़ दीजिए। जब टाइम आएगा मैं खुद अपने फेसबुक लाइव में मैं अपने लोगों को बोल दूंगा। क्योंकि सच बोलूं तो ये मीडिया जो आप लोग जैसे सवाल पूछ रहे हैं, आप तो अपने मित्र हैं, मेरे अच्छे दोस्त हैं। आप बॉयकॉट नहीं करेंगे? कुछ कुछ लोग बॉयकॉट करने का भी सोचा तो हुआ नहीं।
मुझे लगता है कि मुझे अपने सपोर्टर्स के संग डायरेक्टली बात करना चाहिए। मुझे किसी ने हेल्प नहीं किया अगरतला के मीडिया में, जब मैं अपने लोगों के लिए फाइट कर रहा था, भूख हड़ताल में कर रहा था, मुझे गाली बका गया जुमला। इतना परिश्रम करने के बाद भी हमारा ये तिपरासा मीडिया ने मुझे हेल्प किया, किसी ने हेल्प नहीं किया। ना यह के जो लोकल मीडिया है आप लोगों के साथ बहुत कम लोग, आपने किया, आप तो है ही मेरे मित्र, आपने किया, सच में मैं मजाक से नहीं बोल रहा, आपने किया, लेकिन मैक्सिमम लोगों ने हेल्प नहीं किया। तो अगर मुझे बात करना है तो मैं अपने तिपरासा मीडिया के थ्रू बोलूंगा या फेसबुक लाइव करके बोलूंगा। वो वगैरह अभी दिल्ली में जाके तिपरा मठा को सेल करके आया, ऐसा सोशल मीडिया में अभी वायरल हो रहा है। बेच दिया एक रुपए में बेच। আসন্ন লোকসভা নির্বাচনে কি একাই লড়বে তিপরা মথা নাকি জোট করবে শাসক অথবা বিরোধী দলগুলির সাথে, এই প্রশ্নে এখনো রয়ে গেল ধোঁয়াশা। ব্যুরো রিপোর্ট, আর ই নিউজ।